आप लोग कैसे हैं। आज मैं आपको लेमन ग्रास मैंने घर में लगाया हुआ है और मैं आपको फ्रेश आज घर की चीज़ बना कर के दिखाऊंगी। कहवा ये ऐसे मैंने पत्ते मैंने घर में ये लगा के रखी हुई है और बहुत ज़बरदस्त बनती है इसकी। ये देखिए मैंने हरी मिर्चें भी लगाई हुई हैं और पुदीना। ये देखो नींबू का मैंने पौधा लगा रखा है, इसमें मैंने पुदीना लगाया है और इस गमले में भी लेमन ग्रास लगाया हुआ है, ये गुलाब लगाया हुआ है और ये हरी मिर्चें लगाई हुई हैं। देखें कितनी ज़बरदस्त मिर्चें लगी हुई हैं इनके साथ। ये हर चीज़ में घर से, इसके अंदर भी मैंने पुदीना लगाया हुआ है, ये देखें। और घर से इधर मैंने बैंगन लगाए हुए हैं और इसमें भी मैंने वो पुदीना लगा दिया है और वो मैंने रात की रानी लगाई हुई है। और छोटे छोटे ये टप था उसके अंदर मैंने ये चीज़ें बहुत सारी लगा दी हैं ना। और ये नीचे भी कुछ ऐसी कोई बूटी सी जिसके फूल इतने प्यारे लगते हैं वो भी लगाई हुई है। अच्छा ये मैं ले आई हूँ लेमन ग्रास ले आई हूँ काट के और 2 मैंने सब्ज़ इलायची कूट ली है और आधी सी चम्मच मैंने सौंफ ली है। ये मैंने चीनी ली है और 2 कप पानी का। अब इसको मैं धो लूँगी, धो के इसको कैंची की मदद से काट दूँगी। काटते हुए भी इतनी अच्छी इसकी खुशबू आ रही है ना। इसका कहवा बहुत ज़बरदस्त बनता है। बिस्मिल्लाह। 2 कप में पानी के डाल रही हूँ। और इसके अंदर मैं इलायची डाली 2 इलायची और आधी सी चम्मच है सौंफ की, ये मैंने डाल दी है। और इसके अंदर ही लेमन ग्रास में डाल दी। और इसके अंदर मैं ये 4 चम्मच चीनी के डाल देती हूँ। और मीठा आप कम ज़्यादा कर सकते हो, अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और इसको अब मैं ढक्कन लगा देती हूँ, कम से कम 10 मिनट तक ये कहवा पकेगा थोड़ा। और बहुत ज़बरदस्त कहवा होता है, हाजमे के लिए भी वैसे भी बहुत अच्छा होता है, वज़न भी कम करता है ये। और इसके अंदर चंद पत्ते पुदीने की भी डाल दो। खाने के बाद जब हम लोग पीते हैं ना तो ये खाना भी हमारा हजम होता है, बहुत अच्छा होता है कहवा। खाने के बाद ज़रूर पिए बनाकर। अब 5 मिनट जो है ना ढक्कन लगा के हम छोड़ देते हैं और बिल्कुल उसको 0 पर मैंने कर दिया हो गया। अब मैं ढक्कन लगा के ना, मैं तो छन्नी से छानती नहीं हूँ, आप लोग बेशक छन्नी से छान। देखिए हमारा कहवा तैयार हो चुका है और ज़बरदस्त मज़े का कहवा है, इतनी अच्छी खुशबू भी आ रही है इसकी। और आप भी बनाएं और पिएं और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।